हेलो गाइस, और यू। आई होप आप सभी लोग ठीक ही हैं। मैं आप लोगों को आज कुछ बेसिक थंब रूल बताऊंगा जो सिविल इंजीनियरिंग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए, अभी मैं बता रहा हूँ थंब रूल फॉर सिविल इंजीनियरिंग। जैसे मैं आप लोगों को ये दिखा रहा हूँ कि थंब रूल फॉर सिविल इंजीनियरिंग इज एसेंशियल फॉर एनी सिविल इंजीनियर, साइट इंजीनियर और सिविल सुपरविजन। They play a circular role while taking quick decisions on site. There is some civil engineering basic knowledge that every civil engineer must know. The thumb rule of civil engineering or the thumb rule for construction help you in finding out the solution using simple mathematical formula and make smart decision whenever needed. And यहाँ पे इसका और भी कुछ दिया है, but while using this thumb rule you must remember that the thumb rule never given the exact or accurate result. You just have used them for approximate result. तो कहने का मतलब है ये थंब रूल जो भी है एग्जैक्ट आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको अप्रोक्सीमेटली लेके मान के ही चलना पड़ेगा, मतलब लमसम नहीं होगी। देयर इज अ नंबर ऑफ थंब रूल फॉर सिविल इंजीनियरिंग दैट वी यूज्ड इन कंस्ट्रक्शन वर्क। So the following are some most frequently used thumb rule on the construction site. The thumb rule method is an approximate and compare method in thumb rule, and the units are not the same when compared to get the results. So ignore units while performing the thumb rule. जब भी आप थंब रूल को निकालते हैं यूनिट्स में भी इधर उधर हो सकता है आपका, कभी मीटर स्क्वायर में भी वो ध्यान देना, कभी मीटर एम इसमें भी आ सकता है। ऐसा कुछ भी नहीं है। चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ अभी थंब रूल फॉर सिविल इंजीनियरिंग फर्स्ट, जो कंस्ट्रक्शन के लिए फर्स्ट थंब रूल है। और थंब रूल फॉर कंक्रीट वॉल्यूम है कि वॉल्यूम कैसे निकालें। इसमें दिया हुआ था वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट रिक्वायर्ड इज इक्वल टू 0.038 मीटर स्क्वायर पर फीट है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे लिए हैं, इफ प्लान एरिया 40/20 है तो उसका स्क्वायर फीट तो जानते हैं 14 to 20 करेंगे 800 स्क्वायर मीटर होगा। फॉर शो प्लान एरिया ऑफ 800 स्क्वायर मीटर द एरिया द टोटल वॉल्यूम ऑफ कॉन्क्रीट रिक्वायर्ड 800 मेरा टोटल एरिया था, और एक स्क्वायर मीटर का हमको पता है कि 0.038 मीटर क्यूब होता है, तो हम दोनों को मल्टीप्लाई करें 30.4 मीटर क्यूब आए। अब चलते हैं हम लोग सेकेंड थंब रूल के ओर। थंब रूल फॉर स्टील quantity for slab beam, footing and column. Following are some important thumb rule for steel calculation for slab beam, column and footings. Steel requirement in residential building. जैसे यहाँ पे रेसिडेंटल बिल्डिंग का कुछ अलग ही आएगा, 4.5 kg to 4.7 kg पर स्क्वायर फीट होगा, जो कि रेसिडेंटल बिल्डिंग में ही रिक्वायर्ड है। एंड कॉमर्शियल बिल्डिंग का अलग है, 5 kg to 5.5 kg पर स्क्वायर फीट होगा। You can also use BN ductal recommendation for the more accurate result. अगर आपको accurate result चाहिए तो BN ductal recommendation का यूज़ करना होगा। The following recommendation thumb rule for civil engineer are given in BN ducta. For the steel quantity use different members of the building. अब चलते हैं हम लोग तीसरे थंब रूल की तरफ। परसेंटेज ऑफ स्टील इन स्ट्रक्चर मेंबर, मतलब स्ट्रक्चर मेंबर में कितना परसेंटेज स्टील का यूज होगा। जैसे यहाँ पे स्लेब एक अलग स्ट्रक्चर है, बीम अलग स्ट्रक्चर है, कॉलम अलग से, फुटिंग अलग है। तो स्लेब में यहाँ पे दिया 1% ऑफ द टोटल वॉल्यूम ऑफ कॉन्क्रीट। तो चलिए उसका एग्जांपल हम लोग यहाँ पे देखते हैं। जैसे हाउ टू कैलकुलेट द स्टील क्वांटिटी ऑफ स्लेब हैविंग द लेंथ विड्थ एंड डिप्थ ऑफ द स्लेब इज 5 मीटर 4 मीटर एंड 0.1 मीटर। यहाँ पे ये लेंथ है, ब्रीथ है, यानी हाइट, तीनों को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे मेरा वॉल्यूम निकल जाएगा, कितना वॉल्यूम है, तो तीनों का मैं कैलकुलेट किए। यहाँ पे 5 × 4 × 0.15 तो 3 मीटर आया। स्टेप 2 में कैलकुलेट द स्टील क्वांटिटी यूजिंग फार्मूला एज पर द गाइडलाइंस आर गिवन द बीएन डक्टल रेफरेंस बुक द स्टील क्वांटिटी ऑफ स्लैब 1% ऑफ टोटल वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट यूटिलाइज्ड। थंब रूल टू एस्टिमेट स्टील क्वांटिटी ऑफ above slab, volume of concrete into density of steel into percentage of member
तो स्टील वाइट रिक्वायरमेंट फॉर एबव स्लैब 3 मीटर मेरा उसका एरिया हुआ। और हम लोग जानते हैं कि यहाँ पे स्टील का जो डेंसिटी होता है 7850 होता है। और हमको वहाँ पे यहाँ से दिया हुआ है 1% ऑफ टोटल वॉल्यूम 0.01 से हम इसको इंटू कर दे तो 2235 kg पर सेकेंड आया है इसका। फॉर एक्यूरेंसी एस्टिमेशन यू कैन रेफर टू बार बेंडिंग शेड्यूल। ठीक है, उसके बाद मैं आप लोगों को बीम का बताऊंगा। 2% ऑफ द टोटल वॉल्यूम ऑफ कॉन्क्रीट, अगर बीम का हमको निकालना होगा स्ट्रक्चर मेंबर स्टील का 2% ऑफ टोटल वॉल्यूम होगा। कॉलम का निकालना होगा 2.5% ऑफ टोटल वॉल्यूम ऑफ कॉन्क्रीट। अगर फुटिंग्स का देखना है 0.8% ऑफ टोटल वॉल्यूम ऑफ कॉन्क्रीट। तो चलते हैं अब फोर्थ थंब रूल की तरफ। थंब रूल फॉर शटरिंग वर्क। Shuttering costs are taken as 15 to 80% of total construction of the building. Shuttering work is done to bring the concrete in shape and thumb rule to estimation. Shuttering use 6 times of quantity of concrete and 2.4 times of the plinth area. For example, the concrete quantity is 0.5 meter cube, then area of shuttering is 0.5 into 6, that is equal to 3 meter square. Component of shuttering. Shuttering plate quantity estimation. The shuttering plate bend, kneel, common and shuttering. Suppose the shuttering plate has length width depth of 2.44 into 1.22 and 0.012. The number of shuttering plate sheet 0.22 times of shuttering. Suppose the shuttering area 3 meter. The plate required for shuttering 0.22 into 3, that is equal to 0.66 meter square. अब चलते हैं हम लोग थंब रूल 5 की तरफ। थंब रूल 5 हमें यह बताता है बेटेंस क्वांटिटी ऑफ कैलकुलेशन, कितना बेटेंस यूज होगा उसका। शटरिंग बीम यूजुअली हैज अ लेंथ एंड विड्थ ऑफ 75 mm into 40 mm. Batten quantity is equal to 19.82 into numbers of play sheet. If work require 25 play sheets, the total quantity of battens are 19.82 into 25, that is equal to 495 battens. Nails and bending wire quantity in shuttering. Approximately 75 grams of nails are used in the shuttering of the 1 meter square. 75 grams of binding wire is used for every 1 meter square of shuttering. Thumb rule for shuttering oil estimation मीन्स उसमें कुछ शटरिंग का जो भी प्लाई बोर्ड होगा उसमें ऑयल भी यूज होता है। तो उसमें क्या शटरिंग ऑयल इज अप्लाइड ऑन द शटरिंग प्लेट surface used to deform of the disassemble form the concrete easily. Total requirement shuttering oil 0.065 into total area of shuttering. For every 15 meter square of shuttering 1 liter of shuttering oil is consumed. Example, if total area of shuttering is 15 meter square, then shuttering oil consumption 0.065 into 15 is equal to 0.97, approximately 1 liter आ ही जाता 15 मीटर स्क्वायर। अब चलते हैं थंब रूल 6 की तरफ। थंब रूल 6 फॉर सीमेंट सैंड कोर्स एग्रीगेट क्वांटिटी कैलकुलेशन। कितना सीमेंट कितना सैंड कितना कोर्स एग्रीगेट उसमें आएगा। जैसे नोट्स 1 बैग ऑफ सीमेंट 50 kg होता है। थंब रूल फॉर सीमेंट रिक्वायर्ड इन ब्रिक सीमेंट मशीनरी एंड प्लास्टिंग वर्क इन कंस्ट्रक्शन। सेवन थंब रूल ये बताता हमें thumb rules for civil engineering for bricks work. Following are thumb rules for civil engineering for bricks work and cement quantity calculation. यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ब्रिक्स वर्क फॉर 1 मीटर स्क्वायर 230 mm ब्रिक वर्क हुआ है, जिसमें सीमेंट क्वांटिटी आया है 0.876 मीटर क्यूब। सीमेंट क्वांटिटी इन बैग में है 25.4 बैग्स इसमें आएगा। हमको 230 mm ब्रिक वर्क करना है 1 मीटर क्यूब में, तो हमको 25.4 बैग्स यूज होगा। वहीं हमको 4.5 का अगर वाल करना है, इंच का वाल देना है, जैसे 115 mm बेग स्क्वायर होगा, उसमें 0.218 मीटर क्यूब सीमेंट रहेगा। अगर वहीं हमको बैग में लेना है 6.3 अप्रोक्सीमेटली 7 बैग्स इसमें आ ही जाएगा। थंब रूल 8 हमें ये बताता है फॉर मशीनरी सीमेंट यूज, हाउ मच सीमेंट विल यूज फॉर मशीनरी। सीमेंट मशीनरी टाइप्स ऑफ मिक्स, सीमेंट क्वांटिटी इन बैग, सीमेंट क्वांटिटी इन केजी।
यहाँ एग्जाम्पल दिया है 200 mm इन सीमेंट मशीनरी वर्क ऑफ रेशियो 1:6 मीन्स मोटार ओनली सीमेंट एंड इसमें सॉयल का ही होगा, इसमें कंक्रीट नहीं है क्योंकि हमको यहाँ पे ब्रिक्स वर्क करना है, मोटार ही रहेगा। इसमें सीमेंट का बैग यूज हुआ है 0.124 बैग्स पर मीटर स्क्वायर हुआ है, केजी के हिसाब से जाएंगे तो 6.2 केजी मतलब 6 केजी सीमेंट होगा जो पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से होगा। 1.6 रेशियो अगर रहेगा 200 mm वॉल का रहेगा। वहीं पे 150 mm इन सीमेंट मशीनरी वर्क ऑफ रेशियो रहेगा, वन रेशियो 6 रहेगा तो 0.093 बैग्स पर मीटर स्क्वायर होगा, वहीं 4.65 केजी पर मीटर स्क्वायर होगा। 200 mm इन सीमेंट मशीनरी वर्क ऑफ रेशियो 1:4 रहेगा, अगर 1 सीमेंट रहेगा 4 सॉयल रहेगा। अगर हम लोग अपने भाषा में बताएं तो 1 सीमेंट और 4 बालू में इसमें 0.206 बैग्स पर मीटर स्क्वायर रहेंगे, जिसमें 10.3 केजी पर मीटर केजी रहेगा। वहीं 150 mm इन सीमेंट मशीनरी वर्क ऑफ रेशियो 1:4 मतलब 1 सीमेंट होगा 4 बालू, तो उसमें भी 0.144 बैग्स मीटर मतलब वो सीमेंट आएगा। वहीं आ जाएगा केजी में, अगर चाहिए हमको तो 7.2 केजी, तो 7 केजी आ जाएगा। वही 100 mm इन सीमेंट मशीनरी वर्क ऑफ रेशियो 1:4 में 0.01। तो आप लोग देखिए 8th थंब रूल हमें ये बताता है